हुस्न को हुस्न को कोई आ रहा है क्या? नहीं, खांसी। टिक्सोना ऑक्सी। ये कौन है? टिक्सोना ऑक्सी ये वो कफ सिरप है जिसकी दूल्हे और वेडिंग गिफ्ट से ज्यादा इस वक्त आपको जरूरत है। मैंने आपको टेक्सोना ऑक्सी कफ सिरप पिलाया, 1 मिनट में आराम आ जाएगा। हाँ, तो आप क्या कह रहे थे? हुस्न को चांद, जवानी को कमल कहते हैं, उनकी सूरत नजर आए तो गजल कहते हैं। सारी बारात को खांसी लगी। यहाँ तक खांसने की आवाज आ रही थी। सुनिए, कहाँ जा रहे हैं आप? सारी बारात को टेक्सोना ऑक्सी कफ सिरप शुगर फ्री देने जा रहा हूँ। नहीं हो पुरानी खुश्क और बलगमी खांसी, दमकशी, फेफड़ों की हवाई नालियों की सोजिश, काली खांसी दमासिल और टीबी के मरीजों की तकलीफ के लिए बेहद मुफीद। टेक्सोना ऑक्सी कफ सिरप शुगर फ्री। Manufactured by Texo Healthcare. Mashwara Dr. Imran Ali. 0300836795.